बालोतरा, सराना, सांचौर, धोरीमीना, बांकासर, बाड़मेर, सीव, उंडुक के लेकर ये जो तमाम क्षेत्र है, इन क्षेत्रों के लिए उत्तर पश्चिमी हवाओं के साथ आंशिक तौर पर मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। वहीं 28 जनवरी के दौरान पाली, सोजत, देवगढ़, रानी, वाइद, जोधपुर से लेकर जैतारण, भोपालगढ़, ओसिया, शेरगढ़, बालोतरा, सराना, जालोर, बिनमाल से लेकर सांचौर, धोरीमीना, बांकासर, बाड़मेर, सीव, गढ़ा रोड से लेकर उंडू, मिलाजर, इन क्षेत्रों के लिए तेज हवाओं के साथ बादलों की आवाजाही रहेगी और तेज हवाओं के साथ बादल छाने की संभावना है। तो एकाध जगहों के लिए हवा और बादलों के टकराव और नमी की मात्रा होने के कारण कुछ